हेलो हाय नमस्कार वेलकम टू मीनाक्षी ब्लॉग जमती कि मुझे आमर मैरिज फंक्शन स्टार्ट हो देखु तैयारी यहाँ डे बिफोर एंगेजमेंट पूरा पैकिंग वैकिंग चलता माने भोग राग जहाँ हम बो बस कि पैकिंग करते यहाँ तो आपण मैंने देखिपे सब कौन कौन अच्छी मिठा वगैरह आम चेक करूँ कि कौन अच्छी कौन किसी छाड़ी देती कि एटा सब चेकिंग कराला यहाँ डे बिफोर माने यहाँ कम से कम राति 11टा बेलर यहाँ सब कार्यक्रम जोटा होता बो बसिक पेटी पैक करते आउे ये सब कार्यक्रम सरला गाधे बाधे रेडी होती माने मुंड सफा करी रात तो से नेल पॉलिश मुझे कौटा लगे बोली चूज करी तो राति बहुत ही से माने कम से कम 11:30 नहीं गोटे 1:30 नेल पॉलिश मुझे चूज करी कौटा लगे मुझे कौटा लगे बो कौटा लगे तो चूड़ी भी सब माने सेट करके पिंधे तो चूड़ी कलर आपण मैंने जापे कि मुझे कलर साड़ी पिंधि तो सेटा भी निहाती रिवील हम आड़ीटा मो भौणी चूज कर माने माय डियर माय लाइफ लाइन माय एवरीथिंग प्रिया चूज कर साड़ी तो चूड़ी साड़ी सब किसी सी ही चूज कर सी सेट कर तो यहाँ आम कम सारिकी मुझे जाऊँ शोयापी बहुत निद लगुला तापर एपर दिन सकाळ मॉर्निंग आम जगन्नाथ मुझे प्रिपेयर करी मैंने पूजा करी बो भी पूजा करते जो पेटी गुड़ा भोग हम ठाकुर पाखे से गुड़ा पूजा होता जोड़ा रात आम पैकिंग करूँ से तो से गुड़ा सब बो पूजा कर सारापर मु पूजा कली जगन्नाथ को समर्पण दिहला थैंक यू कहला कि एत भल गोटे शुभ कम होपणकर आशीर्वाद सेमती रखी था से थैंक यू पीरियडटा चलता मु पूजा करी बो से शंख फुंकुले पतिदेव रेकर्डिंग करते पतिदेव रेकर्डिंग करते पूजा सरला आम रेडी देखो मो शाढ़ीटा केमती लगुच निहाती कमेंट कर ठीक से पिंधि नी बाकी शाढ़ीटा यहाँ प्रिया चूज करथिला मो लगी मैंने मो सिस्टर चूज करथिला शाढ़ी चूड़ी सब मैचिंग से चूज करथिला माने क्रेडिट गोज टू हर से ही सब किसी बुझीला टोटल माने मो एंगेजमेंट गेटअपटा आउ येलो ऑरेंज डीप कलर एगुड़ा मत बेस पसंद लगे से मुझे पिंधि थी आपण मैंने निहाती कमेंट करके कहे शाढ़ी केमती लगुच माने हाउ इट लुक्स आम जगा बाबा देखो आम जगू बाबा एबे आम बाहर फंक्शन पाखक जोटा कि हनुमान बाटिकार बो आ मु दीज कार जाऊँ मुझे ही गेटअप नहीं देखूँ आप निहाती कमेंट करेंगे जब मो गेटअप भल लगुच भल लगुनि केमती लगुच निहाती कमेंट करेंगे तापर आम पहुँची वेन्यू पाखे जोटा कि आरेंज होता हनुमान बाटिकार मैंने से भितर ही कल्याण मंडप तो स्टेज सबुठ मत बहुत माने मत जो बेस्ट लगे माने से अरेंजमेंटर सेटा हूँ स्टेज बहुत सुंदर थिला माने सिंपल एंड सोबर आपन चाहिए रॉयल माने फोटो जो उठेबे सेटा पूरा रॉयल फील आसो माने बेसी यात्रा नहीं तो मत मो चॉइसटा ही यही मत बहुत भल लगे आपण मैंने निहाती कहे स्टेज के टे बंका तेढ़ा फोटो आसी चलो ये मैंने पलि आसते जगन्नाथ मंदिर रे जोटी कि निबंध आमर होता निबंध आमर जी मेन अट्राक्शन मेन फोकस से देखूँ जहाँ निबंध आम सब आज गेदर हो मो दियर और मो जा
ତ ତାଙ୍କର ଆଜି ନିର୍ବନ୍ଧ ଥିଲା। ଦୁଲ୍हे ରାଜା ଏପଟେ ବସିଛନ୍ତି, ଆମ ହିରୋଇନ୍ ସେପଟେ ବସିଛନ୍ତି। ଆମ ଟୁଆଁ ଟୁଇଁ କେମିତି ଦେଖାହେଉଛନ୍ତି ସିଓର କମେଣ୍ଟ କରିବେ। ଆଉ ମୁଁ ସେଇଠି ବସିଥିଲି, ନେତାଙ୍କ ଭଳି ଭାଷଣ ଦେଉଥିଲି ଦେଖନ୍ତୁ। ଆଉ ବାପା ବୋଉ ସବୁ ଥିଲେ, ମୋ ଇନଲସ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଥିଲେ, ମିନୁ ଆଣ୍ଟି ଥିଲେ, ମାଇଁ ଥିଲେ, ସମସ୍ତେ ଥିଲେ, ମାମି ଆଣ୍ଟି ବି ଥିଲେ। ମିନୁ ଆଣ୍ଟି ଯଦି ଦେଖୁଛନ୍ତି, ମିନୁ ଆଣ୍ଟି ସେ ହେଉଛନ୍ତି ମୋ ଶାଶୁ କମ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡ। ତ ଆଇ ଲଭ୍ ୟୁ ମିନୁ ଆଣ୍ଟି। ତ ସମସ୍ତେ ଥିଲେ, ସମସ୍ତଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦରେ ଏଇ ଫଙ୍କସନ୍ଟା ହେଲା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି ନିହାତି ନୂଆ ଯୋଡ଼ିକୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ, ଢେର ସାରା ଭଲ ପାଇବା ଦିଅନ୍ତୁ। ତାଙ୍କ ଆଗକୁ ଲାଇଫ୍ ଯେମିତି ବହୁତ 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 ଖୁସିରେ ଭରିଥାଉ। ଆଉ ଏମିତି ବି ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ମନ୍ଦିରରେ ହେଉଛି, ଆମ ଜଗା ବାବା ଅଛନ୍ତି। ତ ଆଶୀର୍ବାଦ ଅଲ୍ଟିମେଟଲି ମିଳି ହିଁ ଯାଇଛି। ଆପଣମାନଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ବି ଦରକାର। ତ ଏଇଟା ଆମର ଯେମିତିକି ପାରମ୍ପରିକ ନୀତିରେ ନିର୍ବନ୍ଧ ହୁଏ ଓଡ଼ିଆ ଘରେ, ସେଇଭଳିଆ ହେଲା। ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଆମର ଥିଲା କେକ୍ କଟିଂ ସେରିମନି। ତା ଭିଡ଼ିଓ ମୁଁ ନିହାତି ଅପଲୋଡ଼ କରିବି। ଏ ଭିଡ଼ିଓ ବହୁତ ଲେନ୍ଦି ହେଇଥାନ୍ତା ଯଦି ମୁଁ ସେଇଟା ଅପଲୋଡ଼ କରିଥାନ୍ତି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ମୋ ଫ୍ୟାମିଲିକୁ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ତି, ମୋତେ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ଲାଇକ୍ ସେୟାର କମେଣ୍ଟ କରିବାକୁ ଭୁଲିବେନି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।